एवरीवन, ईट एमशेस पर आपका स्वागत है। आपने गुजिया खाई होगी जिसे कि कई जगह पर करंजी भी कहा जाता है, जो कि मावा की बनती है, मीठी स्वीट होती है। बट आज हम बनाएंगे चटपटी मूंग दाल की मसालेदार गुजिया, जो कि खाने में एकदम खस्ता और करारी है और इनकी जो शेल्फ लाइफ है वो भी बहुत ही अच्छी होती है। तो सफ़र वगैरह में ले जाने के लिए ये एकदम परफेक्ट रेसिपी है। तो चलिए, तो अब यहाँ पर मैंने लिया है 225 ग्राम मैदा यानी कि रिफाइंड फ्लावर। इसमें मैं मिला दूंगी ये हाफ टी स्पून अजवाइन, 2 पिंच हींग इसमें मिला दूंगी। मिक्स कर देंगे इसे अच्छे से और इसमें अब मिला देंगे नमक स्वाद के अनुसार, इसे भी मिक्स कर देंगे। और इसमें अब मिलाएंगे 5 टेबल स्पून ऑयल, 5 टेबल स्पून ऑयल लिया है मैंने। और अब हम इसे अपने हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे, रब करते हुए। ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाएंगे और इसका हम सख्त बट लचीला आटा गूंद कर तैयार कर लेंगे। तो इसे हम बस कलेक्ट करते जाएंगे पानी मिलाते हुए। ज़्यादा इसे हमें रोटी के आटे की जैसे गूंदना नहीं है, नीड नहीं करना है इसे हमें। तो ये देखिए अब ये डो की तरह तैयार हो चुका है और ये सख्त भी है बट ये लचीला भी है। तो इसे हम गीले कपड़े से कवर कर देंगे और इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे इसी तरह से। तब तक हम हमारी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा कप पीली मूंग की दाल ली थी, जिसे कि मैंने गर्म किए हुए पानी में 1.5 से 2 घंटे के लिए भिगो दिया था, ताकि दाल जो है ये अच्छे से सोख हो जाए। तो आप इसे नॉर्मल पानी में भी भिगो सकते हो, लेकिन तब आपको इसे 3 से 4 घंटे के लिए भिगोना होगा। और इसे पानी में भिगोने से पहले ही मैंने 2-3 बार अच्छे से इसे धो लिया था। तो इसका सारा पानी अब हम निकाल देंगे और एक छोटे मिक्सिंग जार में हम इसे डाल देंगे। ये देखिए, और अब हम इसे हल्का सा पीस लेंगे, इसे हम दरदरा पीसेंगे। तो ये देखिए मैंने दाल को हल्का सा दरदरा पीस लिया है, ज़्यादा फाइन इसे मैंने नहीं पेस्ट बनाया है। अभी भी इसमें दाल के कई टुकड़े हैं। तो इसे अब हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब मैंने यहाँ पर कुछ मसाले लिए हैं, जिसमें है हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर, 3/4 टीस्पून गरम मसाला पाउडर, 1/4 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून अमचूर पाउडर और ये है 1 टीस्पून धनिया पाउडर। और ये हमारे बेसिक मसाले हैं। आप चाहो तो इसमें 1/4 टीस्पून सौंठ पाउडर भी डाल सकते हो। अब गैस पर एक कढ़ाई में डाल देंगे 2 से 3 टेबलस्पून ऑयल, हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे और 2 पिंच इसमें हींग डाल देंगे। और अब जो मसाले हमने लिए हैं वो सभी इसमें हम डाल देंगे और धीमी आंच पर रखेंगे गैस की। साथ ही में थोड़ा सा पानी डाल देंगे और हल्का से इन मसालों को हम भून लेंगे। अब गैस की आंच को एकदम स्लो पर कर देंगे और जो दाल हमने ग्राइंड की है वो हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से 1 से 2 मिनट के लिए धीमी आंच पर इसे हम पका लेंगे। साथ ही में इसमें हम हल्का सा पानी का छींटा भी दे देंगे, ताकि ये नीचे ज़्यादा चिपके ना। और मैंने यहाँ पर 3/4 कप भुना हुआ बेसन लिया है। मैंने 3/4 कप बेसन लिया था, जिसे कि मैंने हल्का सा बिना किसी तेल के ड्राई रोस्ट कर लिया था। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और बस एक बार हम इसमें थोड़ा सा पानी का छींटा और दे देंगे और अच्छे से मिक्स करके गैस को बंद कर देंगे और एक प्लेट में इसे हम निकाल देंगे, ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। तो ये देखिए अब हम इसे सिर्फ हल्का सा अपने हाथों से मसल लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मसल लिया है और आप देख सकते हो कि आटा जो है ये सख्त भी है बट इसमें लोच भी है। तो अब हम इसकी एक लोई तोड़ लेंगे और अब हम इसकी बेलन की सहायता से दबाते हुए पतली सी एक रोटी बेल लेंगे। इस तरह से देखिए, दबाते हुए इस तरह से देखिए। और अब मैंने यहाँ पर एक ढक्कन लिया है, आप किसी भी कटोरी से इसकी गोल गोल डिस्क कट कर सकते हो इस तरह से। और इसका एक्स्ट्रा पार्ट हम निकाल देंगे। तो पहले हम कुछ डिस्क इसी तरह से बनाकर रख लेंगे। चाहो तो आप इसे हल्का सा बेल कर और पतला कर सकते हो इस तरह से देखिए। और अब हमारी जो स्टफिंग है ये भी ठंडी हो चुकी है। तो इसका हम थोड़ा सा हिस्सा ले लेंगे और इसे हम पहले अपने हाथों से थोड़ा सा दबाते हुए
इस बनाई हुई गोल डिश के ऊपर रख लेंगे और इसके किनारों पर हम हल्का सा पानी लगाएंगे और फिर जिस तरह से हम गुजिया बनाते हैं उसी तरह से इसे हम फोल्ड कर लेंगे। और याद रखिएगा कि इसके किनारों को हमें अच्छे से दबाना ज़रूरी है ताकि ये फ्राई करते टाइम पे खुले ना। ये देखिए इस तरह से मैंने कुछ बना लिया है। तो एक बार फिर इसे हम दबा लेंगे और जिस तरह से हम नॉर्मली मीठी गुजिया पर डिज़ाइन बनाते हैं इस तरह से देखिए हम इस पर भी डिज़ाइन बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से काफ़ी सुंदर लग रही है ये। तो पहले हम दबाएंगे, पिंच करेंगे और फोल्ड करेंगे। इस तरह से देखिए काफ़ी इजी है। तो सभी हम इसी तरह से बनाकर रख लेंगे। तो इन्हें फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रखा है। गैस की आंच को हमें मीडियम से कम रखना है। तो जैसे ही इसमें से हल्की हल्की हीट आने लग जाएगी तो जो हमने करंजियाँ बनाई हैं वो हम इसमें एक एक करके डालते जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ हमने डिज़ाइन बनाई है, यहाँ से इसे हमने बंद किया है। तो ये हम नीचे की तरफ रखेंगे ताकि तेल में जाते ही ये अच्छे से लॉक हो जाए और इसके खुलने के चांसेस पूरी तरह से बंद हो जाए। तो जिस तरह से हम कचौरी समोसे फ्राई करते हैं उतना ही गरम हमें तेल चाहिए। तो एक एक करके डाल देंगे और इन्हें हम कुछ सेकंड्स के लिए, कुछ मिनट्स के लिए फ्राई होने देंगे। उसके बाद इन्हें हम चम्मच से थोड़ा सा चलाएंगे। तो ये देखिए अब ये अच्छे से तेल में ऊपर तिरने लगी है। तो इसे हम थोड़ी थोड़ी देर में चम्मच से पलटते रहेंगे और अच्छा सुनहरा और क्रिस्पी होने तक इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए इनका अब अच्छे से सुनहरा कलर आ चुका है और ये क्रिस्पी भी हो चुकी हैं। तो इन्हें हम निकाल लेंगे किसी किचन टिश्यू के ऊपर या फिर किचन क्लॉथ के ऊपर। और सभी गुजिया हम इसी तरह से तेल में फ्राई कर लेंगे और उन्हें निकाल लेंगे। तो ये लीजिए हमारी सभी चटपटी मसाला मूंग गुजिया बनकर के तैयार है खाने के लिए, जो कि बहुत ही चटपटी और बहुत ही अच्छे से बनी है। आप देख सकते हो ये बहुत ही खस्ता बनती है, ये देखिए। और जब ये पूरी तरह से ठंडी हो जाए तब आप इन्हें किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर करके रख सकते हो और ये आप 4 से 5 दिनों से भी ज़्यादा दिनों के लिए स्टोर कर सकते हो। तो कहीं अगर आप सफ़र में जा रहे हो तो आराम से इन्हें आप बना करके ले जा सकते हो और जब भी आपको भूख लगे इसे आप इंजॉय कर सकते हो या जैसे भी चाहे, जिस भी समय चाहे आप इसे बना सकते हो। तो ज़रूर इसे बनाइए, इसे आप अपनी पसंदीदा चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हो। तो एक बार इसे ज़रूर घर में ट्राई करिएगा। साथ ही में अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें दूसरों के साथ और हाँ प्लीज़ ईट एमिशियस को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए हम जल्दी किसी टेस्टी डिलीशियस सी रेसिपी के साथ मिलते हैं। टिल देन एंजॉय दिस मूंग मसाला गुजिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग ईट एमिशियस।